अरे हमने बिल्कुल भी ये नहीं सोचा था कि हमें इतनी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। हाँ, गुरुजी ने हमको फंसा दिया। ये सैनिक हमें ढूंढ रहे हैं। अगर हम इनके हाथ आ गए तो पता नहीं ये हमारा क्या करेंगे। यहाँ से वापस चले क्या? नहीं, वापस जाकर गुरुजी को क्या मुंह दिखाएंगे। ठीक है भाई, जैसी तुम्हारी इच्छा। हाँ। सैनिक भी इधर से उधर घूम रहे थे, लेकिन गुड्डू और बबलू के ना मिलने पर वो भी एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ गए। कहाँ मिलेंगे वो दोनों? मुझे समझ नहीं आता कि हम उन दोनों को कैसे ढूंढेंगे, क्योंकि हमने तो उनकी शक्ल भी नहीं देखी।